नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल किचन टू किचन में। जैसे आप देख सकते हैं कि मैं गांव में आ गई हूँ अपने ससुराल में, और आज मैं आप सभी के साथ पालक की सब्जी की रेसिपी शेयर करूंगी। ये पालक मैं अपने खेतों में से कट करूंगी। ये खेत बिल्कुल हमारे घर से लगा हुआ है और इस खेत में मेरे ससुर जी ने बहुत सारी सब्जियां उगाई हैं घर के यूज के लिए। थोड़ा थोड़ा सारी सब्जियां इस खेत में हैं। आप देख सकते हैं जैसे गोभी, मेथी और भी बहुत सारी सब्जियां हैं। पर आज मैं आप सभी के साथ पालक की रेसिपी शेयर करूंगी। तो सबसे पहले हम पालक को कट कर लेंगे। इसके पहले मैंने कभी भी पालक कट नहीं किया है, पर मैं ट्राई करूंगी कि मैं अच्छे से कट कर पाऊं पालक। पालक मैंने कट कर लिया, वो भी बहुत अच्छे से। तो चलिए अब हम घर चलते हैं। और घर बिल्कुल पास में है, बस सीढ़ियाँ चढ़नी है और हमारा घर आ गया। सबसे पहले हम पालक को धो लेंगे, तो इसके लिए पानी ले लिया है मैंने, और एक एक पत्ते को अलग करके हम पानी में डालते जाएंगे। पालक को अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी है। अगर पालक अच्छे से नहीं धोएंगे तो जो सब्जी बनेगी उसमें मिट्टी आएगा तो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा सब्जी। तो इस बात का ध्यान रखें कि हमें बहुत अच्छे से पालक को धोना है। सारे पालक के पत्ते को मैंने अच्छे से धो लिया है। तो अब थोड़े थोड़े पालक को लेकर कट कर लेंगे। बिल्कुल बारीक कट करना है। ये फ्रेश है, तो अगर थोड़ा सा मोटा भी कट कर दिया तो बहुत आसानी से गल जाता है, क्योंकि जो अभी मैंने जो पालक के पत्ते निकाले वो बहुत ही सॉफ्ट है, तो बहुत जल्दी ये पक भी जाते हैं। और अपने खेतों की सब्जी बनाने में मज़ा ही अलग आता है। मतलब बहुत अच्छा लगता है जिस सब्जी को हमने खुद काटा है, तो बनाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो सारे पालक को मैं कट कर लूंगी। और अब मैं बहुत ज्यादा बड़ा टुकड़ा भी नहीं रखना और बहुत ज्यादा छोटा भी नहीं रखना, मीडियम साइज का हमें आलू को कट करना है। आलू मैंने कट कर लिया है और आलू को भी अच्छे से धो लेंगे हम पानी में। और इसे भी मैं पालक के साइड में रख देती हूँ।
अच्छे से सूख गया है। अब मैंने ले लिया है एक, इसे चिपरी बोला जाता है, जो गाय का गोबर होता है उससे बनाया जाता है। और इस पे मैंने डाल दिया है रॉकेल, थोड़ा सा जलाने के लिए, चूल्हे को स्टार्ट करने के लिए। और अब मैं हाथ को धो लेती हूँ, क्योंकि रॉकेल डाला है इसलिए मैंने हाथ को धो लिया। और अब जला लेंगे हम चूल्हे को। और ये जो आप देख रहे हैं, जो हम भुट्टा खाते हैं उसका जो वेस्ट होता है उसे सुखा करके जलावन के रूप में यूज किया जाता है, तो ये वही है। और उससे आज मैं ये सब्जी बनाऊंगी। इसमें मैं लकड़ी यूज नहीं करूंगी, इस जलावन का यूज करने वाली हूँ। तो चूल्हा हमारा जल गया है। अब मैं कढ़ाई रख दी हूँ, कढ़ाई को गर्म होने देते हैं। मम्मी क्या बना रही है? मैं सब्जी बना रही हूँ, पालक। आप खाओगे ना? अच्छा ठीक है, तो अभी जाओ खेलो, ठीक है? बनने के बाद बुलाऊंगी। देखना है आपको? देखना है तो दूर खड़े रहो। नहीं दिखेगा। दिखेगा दिखेगा। कढ़ाई गरम हो गया है, तो अब मैं इसमें तेल डाल दूंगी। यहाँ पर मैं राई तेल यूज कर रही हूँ। तेल को गरम होने देते हैं। और ये देखिए, रुद्रांश आ गया फिर से मस्ती करने के लिए। यही तो है, चलता है आपको। एक एक डालते हैं ना? नहीं, आप नहीं डालो, जल जाएगा हाथ। डालो ना। नहीं, बहुत नहीं डालते हैं, एक एक डालते हैं। बहुत डालेंगे तो नहीं जलेगा, एक एक डालते हैं। हाँ? ये कौन गई? तेल गरम हो गया है, तो अब हम डाल देंगे जीरा। जीरा को हल्का सा क्रैक होने देते हैं। अब मैं इसमें डाल दूंगी मिर्ची, और साथ ही में हम लहसुन भी डाल देंगे। लहसुन, मिर्ची और जीरा को फ्राई होने देते हैं कुछ सेकंड के लिए। और अब हम इसमें आलू डालेंगे। और आलू को चलाते हुए हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे तेल में। आलू को मैं हल्का सा गुलाबी कलर होने तक फ्राई करना है। और अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल दूंगी और इसे भी अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और पालक डाल दिया है मैंने, और इसे ढक दूंगी। और ढक करके हमें इसे 2 से 3 मिनट तक पका लेना है। 3 मिनट हो गया है, हम चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं पालक गल गया है और आलू भी कुक हो गया है। अब मैं नमक डाल दूंगी स्वाद अनुसार, और इसे भी अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे सब्जी में। इस सब्जी में हमें कोई भी मसाला नहीं डाला है, बिना मसाले का हमने ये सब्जी बनाया है, बहुत टेस्टी बनता है। और अब हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए पका लेंगे। इसे अब हमें ढकना नहीं है, और भी हमें इस सब्जी को 2 से 3 मिनट तक पकाना है। आलू ऑलरेडी पक चुका है, और पालक का जो पानी है उसे हमें अच्छे से सुखा लेना है। तो आप देख सकते हैं पालक का पानी बिल्कुल अच्छे से सूख गया है। तो ये हमारी सब्जी बनकर रेडी है, इसे मैं उतार लेती हूँ। और आप इसे मक्की का रोटी या सादा रोटी या राइस के साथ खा सकते हैं, चावल के साथ, बहुत टेस्टी लगता है। तो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।